उनको आदत होती है कि वो दांतों को आपस में रगड़ते हैं, ग्राइंड करते हैं, खास तौर पे सोते हुए। ही इज ट्राइंग टू काउंटर टू थिंग्स, एक स्ट्रेस और दूसरा पेन। कोई भी किस्म का दर्द है या परेशानी है तो वो वाला बंदा जो है आमतौर पे वो टीथ ग्राइंडिंग कर रहा होता है। अगर बड़े बंदे को तो he should seek help, प्रोफेशनल हेल्प की। अगर कोई एंजाइटी है तो वो प्रोफेशनल हेल्प ले सकता है कि उससे निकल पाए, और कोई क्रोनिक पेन है तो उसका सिस्टमैटिक इलाज हो सकता है। लेकिन अगर बच्चा है, सबसे पहले कोई उसका पेन देखे। पेन जरूरी नहीं है कि उसको कोई और क्रोनिक पेन हो सकता है, वो थक बहुत ज्यादा जाता हो, उसकी लेग्स पेन करती हो। एक दफा रात को सोते हुए बच्चे को अच्छी तरह मसाज करें, उसकी टांगे दबा के बॉडी मसाज करके उसे सुलाएं। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि उस रात को वो टीथ ग्राइंडिंग नहीं करेगा।